हेलो हाय नमस्कार जय जगन्नाथ स्वागत करुच्ची आपन को मोर यूट्यूब चैनल को जार नाम है ज्योतिप्रकाश दास। तो आज ब्लॉग स्टार्ट करुच्ची गरम भात पुणी। तो चलतु आज मॉर्निंग रो व्यू देखि नहीं जावा आम खाइबा ट्रे रु। तो वीडियो देखंतु रेडी हो जाइए गरम भात साइड रे अच्छी डाल फ्राई साइड रे अच्छी देखंतु आमड़ा खटा। जो मैंने आमड़ा खटा विषय जानि नांती मते कमेंट माध्यम रे लिखिकी जणाइबे। टिके आगो को जीवा अच्छी कोबी शाग ता टिके पाखरे अच्छी फूल बड़ी भजा तापर अच्छी आलू भर्ता एपटे अच्छी मूला आलू चिप्स। तो रेडी हो जाइए मोर गरम भात गरम भात खाई जीवी ऑफिस। तो समय हो पाखापाखि 9टा आउ सकाळु सकाळु होईची गरम भात मु खाऊची एबे। तो मु प्राय ऑफिस गला बेले सबुदिन गरम भात किंबा पखाड़ खाई जाए। बाय चांस को दिन हो न पारे टिफिन खाई दिए नहले गरम भात ही ठीक अच्छे। तो डाल फ्राए बहुत दिन पर आज घरे ना डाल फ्राए आम बेसी खाऊनी पखाड़ ही मोर सब चले बढ़िया लगुच। ता सहित अच्छी कोबी पत्र रे भजा होईची माने साग मोर बहुत पसंद है। आमड़ा खटा लुण टे कम अच्छी जोटा सोरिष देकी कराही आमड़ा खटा लंका टे पकईदे कंचा लंका आउ लुण टे देदेवे एक ग्लास। तापर ये अच्छी आलू भर्ता बहुत जगह आम आलू भर्ता बोली कहूँ किसी अन्य जगह गुड़ाक आलू चटणी भी कहती। काली गोटे अलग आइटम होता काल तो टिफिन होता पर दिन भात उपर आपको देखी आज कंप्लीट पूरा अलग ही खाइबा अच्छी। ए सबू खाइबा मो माँ बनई था पूरा बेस्ट। जदि केबे काहाकू दरकार कहिबे पार्सल पठेदेबा। आ जो मैंने आमड़ा को जानी ना आमडार माने इंग्लिश नेमटा कौन जे जानी से लिखिकी जनइबे। जदि जे जन न पारे छाड़ू मुझे लिखिदेवी। तो खाइबा ओवरऑली बहुत सुंदर होती टिके ठंडा हो गलानी। फूल बड़ी भजा गोटे खाली बड़ी हुए गोटे फूल बड़ीटा आहरी बढ़िया लगे। ऊपर खसा टिके खसा धड़ा खसा दिखाई जाए बहुत सुंदर लगे। आप शुणी पारे केमती साउंड हो। तबे खाई सार मु ऑफिस जाऊँगी पुणी देखा कौन सब प्रोग्राम हो। आ गोटे कथा काली वीडियो रे आपण मैंने देखी जो हेलमेट रे माउंट करी केमती मोबाइल फ्रेम टी केमती माने माउंटिंग हम हेलमेट सहित से वीडियो देखते। आज आपन को मोटो व्लॉग देखेबी केमती मोटो व्लॉग रो फास्ट ब्लॉगिंग देखेबी केमती कौन रोची कैमेरा क्वालिटी केमती रोची ना सेक हो जाउची ना क्लियर आसुची से विषय आज आपन को देखेबी। तो वीडियो देखा वीडियो माने कंटिन्यू ही रुहतु आप छाड़ू नहीं कंटिन्यू था वीडियो देखु। तो फ्रेंड्स एवं समय पखापाखि 4:30 ऑलरेडी ऑफिस पखापाखि मोर छुट्टी मुझे ऑफिस काम आसती बैंक और बैंक रू फेरुची घर को। तो चलतु खिचिंग रू जाऊँगी घर को से समय आपको किसी व्यू देखी। तो आपण मानक मुझे कही जो मोर मोटो ब्लॉग रो फास्ट ब्लॉगिंग टी आपण आज देखिए। तो ये ब्लॉग माध्यम आपण मानक देखा मोर मोटो ब्लॉगिंग पार्ट 1। मत जना नहीं क्लियर आसुची कि नहीं बाबा कौन एडे बड़ हंस गुटे आसीगला। सब पिला
ପିଲାମାନଙ୍କର ହେଇଯାଇଛି ସ୍କୁଲ ଛୁଟି ଆଉ ସମସ୍ତେ ଯାଉଛନ୍ତି ନିଜ ନିଜ ଘରକୁ। ଅଫିସରେ ଗୋଟେ କାମ ଥିଲା, ତେଣୁ କରିକି ମୁଁ ଆସିଥିଲି ବ୍ୟାଙ୍କ ଅଫିସ୍ କାମରେ। କାମ ବି ସରିଗଲା। ଆଉ ଦେଖନ୍ତୁ ମୟୂରଭଞ୍ଜ ପଟେ ଶୀତ ଟିକେ ଅଧିକା, ତେଣୁ କରିକି ଶୀତର ପ୍ରଭାବ ବହୁତ ଜୋରରେ ପଡ଼ୁଛି। रास्ता भी हो पूरा चकाचक। जो मैंने किचिंग रू आसुँच सुटुड़ी पाखापाखि रास्तार किसी प्रोब्लेम नहीं, रास्ता पूरा भल अच्छी। किंतु जो मैंने सुटुड़ी ररुआ जाऊँच बर्तमान रास्ता टी खराब अच्छी, कम चलती किसी दिन भितर कम भी हो। तो मोर स्टोरेज स्पेस भी खूब कम अच्छी, एते नहीं। आज किसी पुराना जिन सब डिलीट करदे, पुराना फोटो गुड़ा किसी बाकी रही जाइए, सब गुड़ा डिलीट करवा। धीरे धीरे ब्रेक मारिकी जीवा। जो मैंने भी देखुंटे एपटे आम एपटे एरिया रे, अरे धीरे धीरे आम एपटे एरिया रे साधारणतः कहया गले कहीं एमती मोटो ब्लॉगिंग करती ना, माने पूरा एरिया रे मत ही लगुच मुझे फास्ट टाइम करूँ। तेणु करके समस्ते बैक साइड रू किसी ना किसी लोक अनौंट। मत जना पड़नी कैमरा क्वालिटी केमती कौन आसुव, भल थी कि खराब थी। ये है आम ऑफिस। तो आज मो सांग अरविंदर बाहागर अच्छी, तो बाहागर नहीं बाहागर आज पार्टी अच्छी। तो ये बाहागर पार्टी को जाऊँगी देखा टे खियापिया करवा, ता सहित टे देखा चाँ करवा केमती कौन ता सहित टे कथबार्ता हेबा आ कौन। तो चलतु बाहागर भोज देखा हाँ। No. सांग बाहागर को आसचु लिकिन मो सांग मु दुजन सार आसचु आहुरी भी सांग मैंने अच्छा। तो साउंड क्लीयर हो न थई पारे, तापर भी आपण मानकु देखाउची वीडियो केमती होची। चलंतु वर्तमान भोजीर किछि वीडियो देखि नै जिवा।
DJ spinning, everybody out on the dance. Oh, तो बर्तमान आम तार पार्टी आम फेरिकी आसचु मु जाइली तो प्रोग्राम बहुत बढ़िया थिला। तो जहाँ भी हो भिडियोटी केमती लगिला कमेंट माध्यम जनइबे। जदि भिडियोटी भल लगी थाए तेज लाइक शेयर सब्सक्राइब करने को जमार भूलिबेनि। अरे सब्सक्राइब टिके करंतु एमती केमती करना भल लगुच कर दिंतु। हाँ Quand je suis arrivé, les petits se sont demandé ce qui se passe.